स्वागत है हमारे चैनल पे शिनचैन अनबॉक्सिंग हब। आज हम आपको दिखाने वाले राजस्थानी डांस टाइप का कुछ खांसी का था, वो हम आपको अभी दिखाएंगे वीडियो में। आगे दिखाते हैं। दिया भी है या नहीं? हाँ, तुलसी का पानी दे रही हूँ, इससे भी कोई फायदा नहीं हो रहा है। तुम ही कहे नहीं डॉक्टर के पास ले जाते हो इसे। अच्छा, इतना फुर्सत तुम्हारे पास है? अरे काम से समय मिलेगा तब इसको इधर उधर लेकर दौड़ेंगे ना। कल दिखा दूंगा। स्वाहा। क्या हुआ बच्चे को? से बुखार है, छुट्टी नहीं है, सब ठीक होगा। बाबा के शरण में सब ठीक होगा। ये देखो लगा लो, सुबह शाम दोनों टाइम लगाना, सब ठीक तो हो जाएगा, एकदम ठीक होगा। बाबा के शरण में सब ठीक होगा। ओम भट स्वाहा। क्या हुआ? अभी खांसी बंद नहीं हुई? अभी तक इसकी खांसी बंद ही नहीं हुई है। पूजा की भभूति भी किसी काम ना आई। छोटू बेचारा अभी तक खांस रहा है और उसका बुखार भी कम नहीं हो रहा है। क्या करें अब? क्या करेंगे? तुम सही कह रही हो, ओझा की भभूति किसी काम का नहीं। छोटू की तबीयत तो पहले से और भी खराब होती जा रही है और इसे सांस लेने में भी काफी तकलीफ हो रही है। कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, क्या करें? हाँ सही कह रही हो, कुछ भी आराम नहीं हो रहा इसे। अरे ये काम क्यों नहीं करती? तुम ही आशा दीदी के पास चली जाओ, शायद वो कोई उपाय बता दे। सही कहा। कैसे आना हो? देखो ना दीदी, पता नहीं क्या हो गया इसको। कुछ दवा दी है? घर की दवा भी दी, पूजा की भभूति भी दी और वैद्य को भी दिखा है, लेकिन फिर भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। अच्छी से देखो। लगता है इसे ठंड लग गई है, तेज बुखार है और खांसी भी हो रही है। ये आम खांसी जुकाम तो नहीं लगता। कब से है इसे ये? याद तो कुछ नहीं है दीदी, लेकिन कुछ दिनों से परेशानी ज्यादा ही बढ़ गई है। लेकिन दीदी, बच्चों को तो अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है और ठीक भी हो जाता है। बच्चों को अक्सर खांसी जुकाम हो जाता है, लेकिन कमला ये आम खांसी जुकाम जैसा नहीं लगता। देखो इसकी सांसें तेज। मुझे तो लगता है इसे निमोनिया गया, तो ये बीमारी जानलेवा हो सकती है। और कमला इसका इलाज घर पे संभव नहीं है, तुम्हें इसे किसी शहर के अस्पताल या क्लिनिक में ले जाना होगा। और कमला जल्द से जल्द, नहीं तो इसकी जान को खतरा है। जी दीदी, मैं तुरंत इसको अभी लेके जाती हूँ। ठीक है, मैं चलती हूँ। नमस्ते दीदी।
डॉक्टर साहब, बच्चे को क्या हुआ? बच्चे में तो निमोनिया के लक्षण दिखाई दे रहे हैं। डॉक्टर साहब, ये कैसे मालूम चलेगा कि बच्चे को निमोनिया हो गया है? इन दिनों में सर्दी, खांसी और वंदना के लक्षण होते हैं, लेकिन जैसे जैसे बीमारी आगे बढ़ती है वैसे उसके और भी लक्षण दिखाई लगते हैं, जैसे तेज बुखार का सर्दी, तेज सांस करना एवं सांस लेने में परेशानी होती है। निमोनिया में बच्चे सांस बहुत जल्दी लेते हैं। उनकी पसलियाँ भी जल्दी ऊपर नीचे होती रहती हैं। सांस की कमी के चलते उनके होंठ नीले पड़ सकते हैं और उन्हें कपकपी छूट सकती है। यह सारे लक्षण निमोनिया के हो सकते हैं, लेकिन अक्सर नन्हे शिशुओं में ऐसे लक्षण ढूंढ पाना कठिन हो जाता है। संभव है कि वे बेचैन रहें या फिर थके से लगे, मानो उनमें जान ही ना हो। तो ये तो थे लक्षण, लेकिन हम केवल लक्षणों के आधार पर ही निमोनिया होने या ना होने का ठोस निर्णय नहीं लेते। इसके साथ एक्सरे, बलगम की जांच, उसकी जांच एवं अन्य कई टेस्टों के पुख्ता सबूतों पर ही हम इस निर्णय पर पहुंचते हैं। डॉक्टर साहब, निमोनिया के मरीजों को ठीक होने में कितना समय लग जाता है? दवाइयों का असर होने में कुछ दिनों से लेकर कुछ हफ्ते लग जाते हैं, लेकिन नियमित रूप से दवाइयों का पूरा कोर्स लेने के अलावा नियमित रूप से आराम करना ही बहुत जरूरी है। लेकिन यह ध्यान रहे कि दवाइयाँ अगर बीच में छोड़ दी तो निमोनिया फिर हो सकता है, और वो भी पहले से भयानक रूप में। जब बच्चा 6 माह से छोटा हो तो निमोनिया होने पर भी माँ किसी भी समय अपना दूध देना बंद ना करे। बड़े बच्चों को नियमित रूप से आराम के साथ पौष्टिक आहार की जरूरत होती है। पौष्टिक आहार उनकी सांस की नली को मजबूत बनाता है, जिससे गंभीर भोजन को बाहर निकालने में मदद मिलती है। लेकिन आप चिंता न करो, जो बातें बताई हैं उनका ध्यान रखो, उनका पालन करो, और ये दवाइयाँ और कुछ जांचें हैं वो करवा लो, जल्दी ही आपका बच्चा ठीक हो जाएगा। लेकिन हाँ, अगर आपने आने में जरा भी देर की होती तो आपके बच्चे को बताना मुश्किल हो जाएगा। बच्चा ठीक तो हो जाएगा ना? हाँ, ठीक हो जाएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।